Hello everyone and welcome back to Exponents. Now we have a few sums pending, right? From your exercise 2B, okay? आखिर के कुछ पांच एक sums बाकी हैं, alright? So once we like before we start with these last five sums, I would like to ask you once again to revise your basic concepts. हमने जो शुरू में सबसे पहले सारे points लिखे हुए थे, ये एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, alright? And make sure आपने इसके पहले के previous videos भी बराबर देखे हो. The last five sums are really very very important as well. Okay, इसमें से कुछ prove that वाले भी हैं. If you remember to prove या show that category के sums हम कैसे करते हैं, right? You cannot solve it together. We have to solve LHS and RHS separately. Clear everyone? On this note, we'll start the sums now. Question is from your exercise 2B. Okay, question hai, question number 11. Question is, prove that m plus n the whole raised to minus 1 into m raised to minus 1 plus n raised to minus 1 is equals to mn the whole raised to minus 1. Okay, so prove that bola hai. Which means we can write to prove. अब क्या प्रूफ करना है? तो ये प्रूफ करना है m plus n the whole raised to minus 1 into the bracket m raised to minus 1 plus n raised to minus 1 is equals to mn the whole raised to minus 1. So now we will start with the proof. If you remember, इसका आंसर जो होता है उसे हम प्रूफ बोलते हैं, ना कि सॉल्यूशन बोलते हैं, करेक्ट? सो वी वांट टू प्रूव समथिंग लाइक दिस. ऑलराइट एवरीवन, वी वांट टू प्रूव समथिंग लाइक दिस. ये रिजल्ट हमें प्रूव करना है. एज आई हैव टोल्ड यू, ये है तुम्हारा लेफ्ट हैंड साइड, ये है तुम्हारा राइट हैंड साइड. At a time, you can only solve one side. Two proof wale questions mein ye fixed pattern hai. You cannot solve both the sides together. Okay? So your choice, either you solve the LHS or you solve the RHS. Now, RHS is a very very simple term. To yaane isme kuch itna khas hai nahi solve karne ko. We can definitely solve this baad mein also, later also. Sabse pehle, jo kaafi bada sa term hai, usse hum simplify karna shuru karte hai. And that is your LHS. So we start, शुरू करते हैं with LHS. On the left side we have this term. ये आपका LHS है. So m plus n the whole raised to minus 1 into m raised to minus 1 plus n raised to minus 1. So ये है अपना left hand side everyone. Now we will solve this. अब देखिए, try to remember the basics. इसलिए मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में बोला, read your basics thoroughly. Go to the section of negative indices, negative exponents. There we have done a raised to minus m is always equals to 1 upon a raised to n. यानी negative power को positive बनाना है, position change कर दो, correct? Next is इसी के हिसाब से अगर यहां माइनस वन होता है a रेस टू द पावर माइनस वन, तो ये हम करते हैं एकदम ही शॉर्टकट में, दैट इज वन अपॉन ए. हम वन अपॉन ए कर देते हैं एकदम ही फटाक से. हमने कितने सम्स में यूज भी किया है, थ्री रेस टू माइनस वन है तो वन अपॉन थ्री, सेवन रेस टू माइनस वन है वन अपॉन सेवन, करेक्ट? सो यूजिंग दिस कंसेप्ट, जिस किसी भी वैल्यू के ऊपर माइनस वन है उसे हम वन अपॉन लिख दे. फॉर एग्जाम्पल a प्लस बी द होल रेस टू माइनस वन है, तो ये माइनस वन किसके ऊपर है? पावर a के ऊपर है कि b के ऊपर है? तो माइंड यू, ये ना a के ऊपर है और ना b के ऊपर है, ये पूरा ब्रैकेट के ऊपर है. और इसीलिए अगर इसे 1 अपॉन में लिखना है तो इट इज 1 अपॉन द ब्रैकेट इटसेल्फ, पूरा ब्रैकेट नीचे आ जाएगा, सो दैट उसका पावर 1 हो जाएगा, माइनस 1 से 1 हो गया. क्लियर एवरीवन? ऑलराइट, सो
That is exactly what we are going to do here. Now, m plus n the whole raised to minus 1 is going to be written as 1 upon m plus n into ये हो जाएगा 1 upon m, ये हो जाएगा 1 upon n. Alright? So that is the solution of this part. Now, cannot solve the first term here. Into अब ब्रैकेट में आप दो फ्रैक्शंस को ऐड करने जा रहे हो जिनका डिनोमिनेटर्स नहीं है सेम सेम, तो इनको सेम कैसे बनाएंगे? बाय क्रॉस मल्टीप्लाई टेक्निक. सो दिस विल बी n इंटू 1 यानी के n प्लस m इंटू 1 यानी के m अपॉन डिनोमिनेटर में ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे m इंटू n इज m n. ऑलराइट एवरीवन, करेक्ट? और अब देख लें कि आगे क्या हो रहा है. नाउ n प्लस m इज एज गुड एज, अगर मैं उल्टा भी बोल दू m प्लस n, बात तो वही हुआ, प्लस है ना. 2 प्लस 3 इज ऑल्सो 5, 3 प्लस 2 इज ऑल्सो 5. सो आई कैन राइट दिस n प्लस m एज m प्लस n अपॉन m n. And now everyone, same bracket है, एक numerator में, एक denominator में, बीच में multiply है और सब divide ही है बस. And as a result, these brackets will get cancelled in the next step. So the answer of the LHS is 1 upon mn. इसके आगे तो इसे solve करना नामुमकिन है. So we can leave the LHS up till here. And now, जैसा मैंने आपको बताया, एक साइड पूरा सॉल्व हो गया, LHS पूरा सॉल्व हो गया, तो अब बचा आपका RHS है. So now we can start solving RHS. RHS is MN the whole raised to minus 1. ठीक है एवरीवन, ध्यान से देखना, minus 1 power bracket के ऊपर फिर एक बार है. So as we know the rule of the negative indices, 1 upon MN. करेक्ट, mn को नीचे अगर ले लेंगे तो उसका पावर पॉजिटिव बन जाएगा. सो पावर पॉजिटिव बन जाएगा और वो भी बनेगा कितना, तो 1 बनेगा. नाउ ये 1 पावर हम लिखे कि ना लिखे, एज यू नो द मीनिंग इज द सेम. सो फाइनली RHS इज ऑल्सो इक्वल टू 1 अपॉन mn. एंड नाउ एज वी कैन क्लियरली सी, LHS की वैल्यू पूरी सॉल्व करके आई 1 अपॉन mn, RHS की वैल्यू भी आई है 1 अपॉन mn. सो दिस क्लियरली टेल्स अस that the LHS and RHS are clearly proved equal. हमने खुद ने प्रूव करके दिखाया कि देखो दोनों सेम आता है. ओके, सो देयरफॉर जो हमें प्रूव करना था दैट दिस वैल्यू एंड दिस वैल्यू विल बिकम इक्वल, दैट हैज बीन डन सक्सेसफुली. एंड हियर एज यू नो आफ्टर ऑल दीज सम्स हम लिख देते हैं गोल्डन वर्ड्स, हेंस प्रूव्ड एवरीवन, हेंस प्रूव्ड. ओके, सो दैट इज द सॉल्यूशन और द प्रूफ ऑफ योर 11th वन. So now we move on to the next question, और वो है 12th one. Mind you, once again, 12th is also a two-proof question. शुरू करेंगे first one. So in the first question, आपको बोला गया है, prove that x raised to a upon x raised to b the whole raised to the power one upon a b into x raised to b upon x raised to c the whole raised to the power 1 upon BC into x raised to C upon x raised to A the whole raised to the power 1 upon
सी ए, ये पूरा आंसर हमें साबित करना है विल बी इक्वल टू वन. Okay everyone, this entirely has to be solved and the answer should become 1. ये हमें प्रूफ करके दिखाना है. ओके चलो हम शुरुआत करेंगे इसकी विद द प्रूफ. एंड एज यू नो ओनली वन साइड कैन बी सॉल्व एट अ टाइम एंड यू ऑल्सो नो विच साइड शुड बी सॉल्व. ओके इक्वल टू के राइट साइड पे तो सिर्फ 1 है, उसे हम सॉल्व नहीं कर पाएंगे. सो वी विल सॉल्व द LHS once again. So LHS is equals to x raised to a upon x raised to b, the whole raised to the power 1 upon ab into x raised to b upon x raised to c, the whole raised to the power 1 upon bc into x raised to c upon x raised to a, the whole upon 1 raised to the power ca. Okay everyone, all right, so now इसे सॉल्व करने के कई अलग अलग तरीके हैं. ओके देयर आर मेनी मेथड्स अवेलेबल. देयर आर द टू बेसिक मेन द टू मेन मेथड्स आई कैन टेल यू ओरली आल्सो के क्या हो सकता है. एक ये कि हम पहले ब्रैकेट्स को सॉल्व करें, यानी ब्रैकेट के अंदर जो हो रहा है वो सॉल्व करें, व्हिच मींस कि हम इसे सॉल्व कर देंगे. क्लियर? यानी x रेज़ टू a अपॉन x रेज़ टू b इज एज गुड एज a रेज़ टू m अपॉन a रेज़ टू n, which is a raised to the power m minus n. तो आंसर आ जाएगा x raised to the power a minus b. और फिर पावर का पावर करके आगे सॉल्व करना है. ये एक मेथड है. सेकंड मेथड इज यू कैन डिस्ट्रीब्यूट दिस पावर टू बोथ द न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. दैट आल्सो कैन बी डन. ऑलराइट, बोथ द मेथड्स आर इक्वली गुड. वी कैन यूज एनी ऑफ देम. ऑलराइट, नाउ सो नाउ वी आर गोइंग टू यूज द डिस्ट्रीब्यूशन मेथड व्हिच इज आल्सो इक्वली गुड. सो एक्स रेज टू ए, मतलब जैसे ये ब्रैकेट बचा लो खुलेगा ना ये ब्रैकेट, तो ये जो पावर है वो अंदर गरीबों में बटने वाला है. ये पावर गरीबों में बटते जाएगा. सो एक्स रेज टू ए द होल रेज टू वन अपॉन ए बी अपॉन एक्स रेज टू बी द होल रेज टू द पावर वन अपॉन ए बी. Into x raised to b the whole raised to the power 1 upon bc upon x raised to c the whole raised to 1 upon bc into x raised to c the whole raised to 1 upon ca upon x raised to a raised to 1 upon ca. ओके एवरीवन, नाउ कंटिन्यूइंग हियर, इसे अभी यहां पर कंटिन्यू करता हूं मैं. सो LHS इक्वल्स टू, अब पावर का पावर क्या होना चाहिए एवरीवन, मल्टीप्लाई होना चाहिए. इट्स a रेज टू m द होल रेज टू n. सो द आंसर इज x रेज टू a इंटू 1 अपॉन ए बी. सिमिलरली डिनोमिनेटर में है x रेज टू b इंटू 1 अपॉन ए बी. Now, multiplied by, next is x raised to b into 1 upon bc upon x raised to c into 1 upon bc into x raised to c into 1 upon ca upon x raised to a into 1 upon ca. Okay everyone, so sab jagah humne law lagaya, third law, power ka power multiply, power ka power multiply, power ka power multiply everywhere. There are 6 terms, 1 2 3 4 5 6. Okay everyone, now yahan se in dono ko gayab kar denge bol ke
ए ए चल हट दे, ओके वी हैव सिमिलर टर्म्स गेटिंग कैंसल्ड, बी एंड बी वहां पर, यहां पर भी बी एंड बी गेट्स कैंसल्ड, सी एंड सी गेट्स कैंसल्ड, सी एंड सी गेट्स कैंसल्ड, ए ए चल हट दे। नाउ सो इन ऑल हमारे पास जो टर्म्स बचेंगे वो है x रेस टू 1 अपॉन b अपॉन x रेस टू 1 अपॉन a इनटू वी हैव x रेस टू द पावर 1 अपॉन c अपॉन x रेस टू द पावर 1 अपॉन b इनटू x रेस टू द पावर 1 अपॉन a upon x raised to the power 1 upon c. Okay, so we have these terms. And now, as you can all see, ये देखो, अब सारे values हैं ना वो multiply, multiply और upon में ही है. There is no plus minus, कहीं पे भी नहीं है. So as you can clearly see, x raised to 1 upon b ऊपर numerator में भी है और x raised to 1 upon b नीचे denominator में भी है. So of course, these values get cancelled. Similarly, these values also get cancelled. And similarly, these values also get cancelled, giving you the final answer as 1. Yes or no? 1 hi aayega na bachcha log, sab cancel ho gaya hai to. For example, agar maan lo ye value, iski value agar kuch hoti 7, niche bhi hota 7, to tum kya karte? 7 banza. So you get 1. Okay, so you can write also if you want to. Sab jagah 111 likh do. Yahan pe bhi 111 likh dete hain. So 1 into 1 into 1 upon 1 into 1 into 1 ultimately is 1 only. Okay. So this is your answer of LHS. But you will claim that ke RHS to pehle se 1 hai hi. RHS is already equal to 1. RHS jo prove karna hai uska RHS 1 hi hai. And therefore LHS and RHS have become equal, and when they become equal, we write the golden words, hence rude. Okay everyone, all right, so pause the video and copy down these two very important sums. Chhap lijiye inhe, chhapo. So that we'll move on to the next important sum, 12th ka second part. Okay everyone, so moving forward now, so we continue sum number 12th जो है to prove 12th का second part. So now we are solving second part. इसके पहले हमने किया था first part of the 12th sum. Again वो है भी same category का sum to prove. So now in the second part we have to prove 1 upon 1 plus x raised to a minus b plus 1 upon 1 plus x raised to b minus a plus
is equals to 1. This needs to be proved. Okay, a very important sum. बड़ा ही खतरनाक, खूंखार, भयानक सा प्रश्न है. तो इस पर बना देते हैं खोपड़िया बाबू. Okay, danger, danger sign. Mind you, a very important sum. Very, very important sum. Alright, so as it clearly is understood, कि हमें सॉल्व करना है ये LHS ही, जो एकदम ही भयानक सा दिख रहा है, right? So इसी LHS को सॉल्व करके we will get the answer 1. Alright, so let's start. Let's copy down the LHS first. So, LHS copy कर रहे हैं हम ये. 1 upon 1 plus x raised to the power a minus b plus 1 upon 1 plus x raised to the power b minus a. Now the first step itself is the most challenging step, and that is solving this term. यहां पर 1 है, ये 1 है, उसको तुम क्या ही कर लोगे. तो जो करना है आपको इन और इन टर्म्स के साथ ही करना होगा, राइट. नाउ टॉकिंग अबाउट दिस टर्म, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, x raised to a minus b. a raised to m upon a raised to n, as we know, gives you the answer a raised to the power m minus n, right? हमारा second law of indices. So, if the value of this can be written like this, क्या हम इसका जवाब ये नहीं लिख सकते? Obviously लिख सकते हैं, है ना? तो इसका जवाब अगर ये लिख सकते हैं, which means a raised to m minus n can be written as a raised to m upon a raised to n. अगर इसका जवाब हम ये लिख सकते हैं, तो can I not say in a very similar way, I can have in exactly इसके ही जैसा term I can have x raised to a minus b. What would be the answer of this x raised to a minus b? The answer is x raised to a upon x raised to b. चेक, यही सेम हमने प्रिंसिपल यूज किया है यहां पर. ओके, तो ये x raised to a minus b टर्म जो है उसी को मैं लिखूंगा x raised to a upon x raised to b. इट इज द सेकेंड लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स इन द रिवर्स ऑर्डर. वो हमको करना है यहां पर एंड ऑल्सो यहां पर. ऑब्वियसली दोनों में कुछ फर्क ज्यादा तो है नहीं. यहां पर b माइनस a है, तो आप सोचो अगर इसके बदले ये उल्टा होता, यहां b और यहां a होता, तो सेम होता कि x raised to b पहले आता अपॉन x raised to a नीचे आ जाता था, जो नेगेटिव वाला पावर है वो नीचे आ जाएगा. सो विद दिस नॉलेज वी कैन डेफिनेटली स्टार्ट सॉल्विंग द LHS. सो वी हैव 1 प्लस x raised to a माइनस b बन जाएगा x raised to a अपॉन x raised to b. प्लस वन अपॉन वन प्लस एक्स रेज टू बी अपॉन एक्स रेज टू ए. ओके, माइंड यू अब तक ये जो सब हो रहा है ना, ये पूरा खुद एक डिनोमिनेटर में ही है. ओके, नाउ इसे और प्रॉपर दिखाने के लिए वी विल मेक ब्रैकेट्स लाइक दिस. ओके एवरीवन, सो व्हाट इज हैपनिंग, आप देखो अभी आप एक फ्रैक्शन को ऐड कर रहे हो किसी नंबर के साथ, फ्रैक्शन को ऐड कर रहे हो किसी नंबर के साथ, फॉर विच ऑब्वियसली योर डिनोमिनेटर्स मस्ट बी सेम. आप इन दोनों को ऐड नहीं कर सकते जब तक दोनों का डिनोमिनेटर सेम नहीं हो जाए. सो व्हाट वी डू इज, वन के नीचे डिनोमिनेटर नहीं है तो जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है. ओके एवरीवन, वन ले लिया है. अब आपको पता है अगर हम दो फ्रैक्शंस ऐड करना चाहते हैं, द इजीएस्ट मेथड इज क्रॉस मल्टीप्लाई, इजीएस्ट मेथड. सो एक्स रेज टू बी इंटू वन हो जाएगा एक्स रेज टू बी. इफ यू वॉन्ट वी कैन स्टार्ट राइटिंग दिस ऑल्सो.
सो आई विल कंटिन्यू हियर. वन अपॉन में जो भी हो रहा है यहां पर डिनोमिनेटर में ही हो रहा है, राइट. सो वन ऊपर है, पूरा अपॉन में है. नाउ x रेस टू b इंटू वन इज गोइंग टू बी x रेस टू b प्लस वन इंटू x रेस टू a इज x रेस टू a एंड अपॉन एवरीवन. अपॉन में क्रॉस मल्टीप्लाई में ये दोनों भी मल्टीप्लाई नीचे होने चाहिए. तो वन इंटू x रेस टू b द होल अपॉन x रेस टू b आ जाएगा और ये ब्रैकेट बंद हो जाएगा. ये हुआ तुम्हारा फर्स्ट पार्ट. सिमिलरली यहां पर सॉल्व करेंगे तो वी गेट अ वेरी सिमिलर टर्म. दैट इज x रेस टू a इंटू वन विच इज x रेस टू a प्लस वन इंटू x रेस टू b विच इज x रेस टू b एंड द होल अपॉन पूरा अपॉन में वन इंटू x रेस टू a नीचे आ जाएगा. तो ये हो जाएगा x रेस टू a. सो दैट इज द आंसर एवरीवन, करेक्ट. Now we use the rule of reciprocal. Okay, so what can we do is everyone, ये बड़ा सा one मैंने इधर copy कर दिया है and अब ये जो बड़ा सा divide है upon में, the main division was here. आपका सबसे बड़ा main division ये वाला था. यहां पर तो कभी division था नहीं, फिर वो बाद में बना. So the main division was here. तो इस मेन वाले अपॉन को, वी नो दैट अपॉन मींस डिवाइड होता है, तो इस डिवाइड को अगर मैं मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर दूं तो हमको पता है जो नीचे वाला जो रेशियो है वो हो जाएगा रेसिप्रोकल. रिमेंबर वी हैव कन्वर्टेड दिस डिवीजन इनटू मल्टीप्लिकेशन. सो नीचे का जो रेशियो है वो बाजू में आके रेसिप्रोकल में बन जाएगा एंड यू विल गेट द आंसर एक्स रेस टू बी अपॉन एक्स रेस टू बी प्लस एक्स रेस टू ए. प्लस इन बिटवीन एवरीवन प्लस फिर एक बार यहां पर भी सेम ट्रीटमेंट. इस बड़े से अपॉन को इनटू बना दो, ये वाला रेशियो उल्टा हो जाएगा. वी गेट एक्स रेस टू द पावर ए अपॉन एक्स रेस टू ए प्लस एक्स रेस टू बी. नाउ वन इनटू दिस इज एक्स रेस टू बी अपॉन एक्स रेस टू बी प्लस एक्स रेस टू ए प्लस वन इंटू एक्स रेस टू ए अपॉन एक्स रेस टू ए प्लस एक्स रेस टू बी. तो जो है वो कॉपी कर दिया है. नाउ अगेन वी आर गोइंग टू एड टू फ्रैक्शंस. फ्रैक्शंस कैन बी एडेड व्हेन द डिनोमिनेटर्स आर सेम. क्या आपके दोनों डिनोमिनेटर्स है सेम सेम? द आंसर इज येस, ऑफकोर्स दे आर सेम. देख लीजिए ध्यान से, ये है एक्स रेस टू बी प्लस एक्स रेस टू ए और बाजू में है उल्टा, पर फर्क क्या पड़ता है, ये तो प्लस ही है. 2 प्लस 3 या 3 प्लस 2 दोनों का आंसर 5 और 5 ही तो होगा. सो दीज वैल्यूज आर डेफिनेटली द सेम. सो माइंड यू तुमको इन दोनों में से जो ठीक लगे तुम नीचे कॉमन डिनोमिनेटर लिख सकते हो. ओके, फॉर एग्जांपल 2 अपॉन 5 प्लस 7 अपॉन 5 कैन बी रिटन एज 2 प्लस 7 और कॉमन दोनों 5 का एक ही 5 आने वाला है. तो मैं ये कॉमन डिनोमिनेटर इन दोनों में से किसी भी एक को कॉमन डिनोमिनेटर बना देता हूं. सपोज आई टेक द फर्स्ट वन एज माई डिनोमिनेटर विच इज एक्स रेस टू बी प्लस एक्स रेस टू ए. तो ये आ गया आपका डिनोमिनेटर टर्म. और अब दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो जैसे यहां पर न्यूमरेटर्स प्लस हुए हैं यहां पे भी हो जाएंगे. द आंसर इन द न्यूमरेटर इज एक्स रेस टू बी प्लस एक्स रेस टू ए. एंड नाउ एवरीवन इफ यू सी यू हैव द सेम वैल्यू इन द न्यूमरेटर एंड द डिनोमिनेटर. देख लीजिए सेम वैल्यूज अपॉन में आ गया है. समथिंग लाइक 10 अपॉन 10 विच एज वी नो इज नथिंग बट 1. Same value upon same value becomes 1. So I will say LHS का answer solve करके हमको तो आया है 1. लेकिन अगर आप अपने sum को वापस देखो to prove मैं right side पे you already have 1. So RHS was already 1. And because of this LHS और RHS दोनों का answer या दोनों का value आया है exactly equal. And when RHS and LHS become equal, जो prove करना था वो result हो गया है proved. Okay? All right then. Pause the video and copy down this question, a very important question. All right, very important question.
मेक श्योर यू कॉपी इट प्रॉपरली एवरीवन, नो मिस्टेक्स हियर. ओके सो दिस विल टेक अस टू द थर्ड लास्ट क्वेश्चन ऑफ द चैप्टर इफ आई एम नॉट रॉन्ग. The third last question is the question number 13. Thirteenth ka question hai, find the value of n. When और सबसे पहला है फर्स्ट वन 12 रेज टू माइनस 5 इंटू 12 रेज टू द पावर 2n प्लस 1 इक्वल्स टू 12 रेज टू 13 डिवाइड बाय 12 रेज टू 7. ओके एवरीवन सो लेट्स स्टार्ट. हमें ये सॉल्व करना है और n फाइंड करना है. सॉल्यूशन सो पहले गिवन इक्वेशन, सी दिस इज अ गिवन इक्वेशन. नाउ सी दिस इज एन इक्वेशन, यहां प्रूव नहीं करना है. यहां बोला है फाइंड द वैल्यू ऑफ एन व्हेन दिस इज ऑलरेडी इक्वल टू दिस. तो इक्वल पहले से ही है, यही फर्क है गिवन में और टू प्रूव में ऐसा. तो यहां पे इट इज ऑलरेडी अ गिवन इक्वेशन, सो यू हैव टू कॉपी द गिवन इक्वेशन फर्स्ट. सो 12 रेज टू माइनस 5 इंटू 12 रेज टू 2n प्लस 1 इक्वल्स टू 12 रेज टू 13 डिवाइड बाय 12 रेज टू द पावर 7. चलिए नाउ अ वेरी सिंपल थिंग टू सॉल्व एवरीवन, दोनों के आपके लेफ्ट साइड पे दोनों नंबर्स के बेसिस आप देख लो 12 और 12 सेम ही है, बीच में है मल्टीप्लिकेशन. सो एज यू नो वी विल ऐड द पावर्स, अगर बीच में मल्टीप्लाई है तो हम पावर्स को करते हैं ऐड. सो 12 रेज टू माइनस 5 एंड नाउ ऐड करेंगे ये प्लस 2n प्लस 1. ऑन द राइट साइड वी हैव द ऑपोजिट, बेसिस आर द सेम बट बीच में डिविजन है. सो नाउ वी नो बाय द सेकेंड लॉ a raised to n divided by a raised to n becomes a raised to m minus n. Minus 5 plus 1 minus 4 and 13 minus 7 is 6. Clear everyone? Now comes a very important part ki hamare dono bases exactly equal ho gaye, exactly equal. And I cannot even solve further, isko aage hum solve bhi nahi kar sakte. So you very well know दिस डायलॉग, ये डायलॉग आप पहचानते हो, इक्वेटिंग द पावर्स ऑन बोथ साइड्स. सो इक्वेटिंग द पावर्स ऑन बोथ साइड्स यू विल गेट दिस पावर यानी माइनस 4 प्लस 2n इक्वल टू दिस पावर दैट इज इक्वल टू 6. सो नाउ दिस हैज बिकम अ सिंपल इक्वेशन विच विल गिव मी द वैल्यू ऑफ n. माइनस 4 को लेके जाएंगे ऑन द राइट साइड, 2n equals to 10, value of n is equals to 10 upon 2, the value of n is 5 everyone. So the final answer of your 13th ka first question. Alright, bahut hi aasan samjhaiye, zara bhi mushkil nahi. So now proceeding to the second one, कुछ इसी प्रकार का है आपका अगला वाला प्रश्न. So the second one is as follows, a raised to the power 2n minus 3 into a square raised to the power n plus 1 upon a raised to 4 the whole raised to the power minus 3. That is equals to a cube the whole cube
डिवाइड बाय ए रेस टू सिक्स द होल रेस टू माइनस थ्री. ओके एवरीवन, एंड हियर वी हैव टू कैलकुलेट वंस अगेन द सेम थिंग दैट इज एन. आपका एन ही कैलकुलेट हमको करना है. ऑलराइट, लेट्स स्टार्ट. सो ए रेस टू द पावर टू एन माइनस थ्री एज इट इज. पावर का पावर है बच्चा लोग. ओके, पावर का पावर, थर्ड लॉ, पावर का पावर हो जाना चाहिए मल्टीप्लाई. सो 2 इंटू एन विल बिकम 2n प्लस 2 इंटू 1 विल बिकम 2 अपॉन वी हैव a रेस टू पावर का पावर मल्टीप्लाई 4 इंटू माइनस थ्री इज माइनस 12. Here also power का power multiply, so that is a raised to power 9 and power का power multiply 6 into minus 3 is minus 18. Now बीच में है multiply, base है दोनों same, बीच में अगर multiply है so we know what happens with the powers, powers हो जाएंगे add. So a raised to 2n minus 3 plus 2n plus 2 upon a raised to minus 12 equals to, now which mein hai division, base hai same, which mein division hai to powers ho jayenge subtract, so 9 minus minus 18 ho jayega, this minus this. Okay everyone, now a raised to 2n प्लस 2n बन गया 4n और ये माइनस 3 और प्लस 2 भी साथ में सॉल्व हो जाएंगे बिकॉज दे आर लाइक टर्म्स, नंबर्स है दोनों. माइनस 3 प्लस 2 विल गिव यू द आंसर माइनस 1. सो दैट इज वन थिंग अपॉन a रेस टू माइनस 12 है. एंड हियर ऑन द राइट साइड वी हैव a रेस टू द पावर माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस 8. ओके एवरीवन, नाउ अब इसके आगे यहां सॉल्व कर देते हैं. सो अगेन वी हैव द सेम बेसिस हियर और बीच में है अपॉन. सो एज वी नो व्हाट शुड हैपन हियर इज ये पावर माइनस ये पावर, इट इज लाइक ए रेस टू एम अपॉन ए रेस टू एन. आंसर है ए रेस टू एम माइनस एन. सो द आंसर इज ए रेस टू फोर एन माइनस वन ये पावर माइनस ये पावर जो है माइनस 12 इक्वल्स टू ए रेस टू द पावर 27. ओके, नाउ ए रेस टू फोर एन माइनस वन माइनस इंटू माइनस प्लस 12, a raised to 27, a raised to 4n plus 11 हो जाएगा, ये सॉल्व हो के equals to a raised to 27. Clear everyone? And now आपके पास दोनों साइड पे सिंगल सिंगल बेस है and the powers, so we can say equating the powers on both the sides, so therefore 4n plus 11 4n plus 11 is equals to 27. All right, by equating the powers 4n plus 11 equal to 27, so 4n is equal to 27 minus 11 plus 11 maa chala gaya, 4 times n is equals to 16. N is equals to 16 upon 4. N is equals to 4. So that is the final answer of your 13th ka second part. Alright? Pause the video and copy down all the solutions very properly everyone. Okay? Pause the video and chapo. Okay everyone, so this brings us to the last
क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर, क्लासवर्क का आखिरी सम, एंड विथ दिस द चैप्टर कम्स टू एन एंड नाउ. सो लेट्स हैव अ लुक एट द लास्ट वन विच इज नॉट अ डिफिकल्ट सम एट ऑल. After solving so many difficult sums, I am sure you will find this one particularly very easy. So let's have a look at the last question of the chapter. All right. Question hai everyone. Number 14th. Karne ko bola gaya hai simplify. यानी जितना हो सके उतना सॉल्व कर देंगे. नाउ हमने क्लासवर्क के लिए सिलेक्ट किया हुआ है 14th का सेकेंड वन. द क्वेश्चन इज x रेज टू 2n प्लस 7 इंटू x स्क्वायर रेज टू द पावर 3n प्लस 2 अपॉन एक्स रेस टू द पावर 4 इंटू है 2n प्लस 3. ये ऑलरेडी इंटू ही है. ऑलराइट, चलो सो लेट्स स्टार्ट सॉल्विंग दिस, सिंप्लीफाइंग दिस. दिस एंटायर थिंग इज इक्वल्स टू एक्स रेस टू 2n प्लस 7 इंटू कर देते यहां पे इंटू पावर का पावर हो जाना चाहिए मल्टीप्लाई. सो एक्स रेज टू 2 इंटू 3n विल बिकम 6n प्लस 2 इंटू 2 विल बिकम 4 अपॉन सेम हैपेंस इन द डिनोमिनेटर 4 इंटू 2n बिकम्स 8n प्लस 4 इंटू 3 बिकम्स 12 एवरीवन. नाउ दोनों के बेसिस है बिल्कुल सेम और बीच में है मल्टीप्लाई साइन. सो वी विल एड द पावर्स. So answer is x raised to 2n plus 7. बीच में मल्टीप्लाई है तो पावर्स हो जाने चाहिए एड. सो प्लस 6n प्लस 4 पूरा अपॉन में नीचे डिनोमिनेटर में है x raised to 8n plus 12. Now I'm continuing here. इसके बाद इधर आ जाएंगे. So this is equals to now answer x raised to the power 2n plus 6n becomes 8n plus 7 plus 4 becomes plus 11. नीचे डिनोमिनेटर में है x raised to 8n plus 12. And now everyone, we have same basis x and x. Single powers है और upon है बीच में. So it is of the form a raised to m upon a raised to n. The answer of this is a raised to m, that is 8n plus 11 minus n. So this is equals to x raised to the power 8n plus 11 minus 8n minus into plus minus 12. So now everyone, 8n and minus 8n get cancelled. X raised to the power है 11 minus 12. 11 minus 12 है small number minus big number, तो answer negative में आने वाला है. And करेंगे actually 12 minus 11 जो है 1, so minus 1 is the answer. X का power है ये. And now we know that any number raised to the power minus 1 is the reciprocal of the number. X raised to minus 1 बन जाएगा 1 upon x everyone. Cannot be simplified. फर्दर तो यही आपका फाइनल आंसर रहेगा. ओके, ऑलराइट एवरीवन. सो विद दिस सम द चैप्टर एक्सपोनेंट्स कम्स टू एन एंड. आई होप द चैप्टर हैज बीन वेरी क्लियरली अंडरस्टूड बाय यू एंड ऑल द वीडियोस वर एक्सट्रीमली हेल्पफुल इन अंडरस्टैंडिंग द चैप्टर वेरी थरली एंड कंसेप्चुअली. ऑलराइट, ऑन दिस नोट आई विल साइन ऑफ एंड व्हाट यू कैन डू इज पॉज द वीडियो एंड कॉपी डाउन दीज रिमेनिंग सम्स एज वेल. ओके, सो टिल वी मीट नेक्स्ट, टेक केयर, बाय बाय एवरीवन, बी हैप्पी.